સુરત શહેરમાં પંદર ફેબ્રુઆરી બે હજાર પચીસથી દરેક ટુ વ્હીલર વાહન ચાલકો માટે હેલ્મેટ ફરજિયાત કરાયું છે ટ્રાફિક સુરક્ષા વધારવા માટે સુરત પોલીસે આ મહત્વપૂર્ણ નિર્ણય લીધો છે શહેરમાં લોકોને હેલ્મેટ પહેરવાના મહત્વ વિશે જાગૃત કરવા માટે પોલીસ દ્વારા ખાસ અભિયાન ચલાવવામાં આવ્યું હતું જેમાં નિઃશુલ્ક હેલ્મેટ વિતરણ કરવામાં આવ્યા હતા જોકે પંદર ફેબ્રુઆરીના રોજથી ઘરેથી જો કોઈ ટુ વ્હીલર ચાલક હેલ્મેટ પહેરીને ન નીકળે તો તેમને મેમો આપવામાં આવશે आजvartheta के विस्तार में सोलेख परिवार सूरत पुलिस साथे मडीने वाहन चालकों ने हेलमेट वितरण करी ट्रैफिक नियमों पाड़वा कयु होतो आज चौदह फरवरी के दिन सर्वप्रथम तो हम कुलवाम के शहीदों को याद करते हैं उनके बलिदान को याद करते हैं आज के दिन एक ऐसा दिन की तरह भी मनाया जाता है जिसमें हमें गुशु को केयर करते हैं और एक दूसरे की जिंदगी से प्यार करते हैं उसी के अनुसंधान में सोलेक्स परिवार की तरफ से पुलिस सोलेक्स परिवार मिलकर आज लोगों के लिए अपने मीडिया के मित्रों के लिए हेलमेट का वितरण कर रहे हैं और उसमें हमारा पर्पस एक ही है कि हम आपकी ज़िंदगी की परवाह करते हैं आप भी अपने परिवार की परवाह करिए और आप हेलमेट पहनिए रोड के ऊपर चलिए कल पंद्रह फरवरी का दिन है सूरत शहर पुलिस कल से पूरे शहर में तीन हजार पुलिस की फौज के साथ और अद्यतन टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए ई चालान जनरेट करना और हमें समाधान सुल्क लेना दंड करना इस सारी कार्रवाई कल से की जाएगी जो हेलमेट नहीं पहनेगा और उसके बाद जो बारम्बार वायलेशन करते हैं उनका लाइसेंस कैंसिल कराने के लिए भी आर के साथ संकलन किया गया है लेकिन हमारी पूरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ये जो भी किया जा रहा है आपकी सुरक्षा के लिए किया जा रहा है आप सुरक्षित रहिए अपने परिवार से अगर आप प्यार करते हैं तो आप जरूर हेलमेट पहनें